ਸਭ ਬਣਦਾ ਪ੍ਰਗਟ ਦਿਵਸ ਹੈ, ਭਾਵ ਜੋ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਣ ਦਾ ਦਿਵਸ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਕੌਮ, ਇਹ ਵੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ਤਾ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਕੌਮ ਐਸੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਗਟ ਦਿਵਸ ਮਨਾਉਂਦੀ ਹੋਵੇ। ਕੇਵਲ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ 'ਚ ਆਇਆ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਗਟ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਰੱਬ ਨੇ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹੀਏ ਤਾਂ ਵਿਸਾਖੀ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਤਨ ਹੈ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਜਿਹੜੇ ਲਿਖਤੀ ਸਰੋਤ ਮਿਲਦੇ ਆ ਉਹ ਤੀਸਰੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਵੇਲੇ ਤੋਂ ਮਿਲਦੇ ਆ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਅਣਨ ਸਿੱਖ ਭਾਈ ਪਾਰੋ ਜੀ ਵਰਗੇ, ਜੁਲਕਾ ਖੱਤਰੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਸ ਵੰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਭਾਈ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪ੍ਰਗਟ ਹੁੰਦੇ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ। ਵੇਖੋ ਨੱਕੜ ਦਾਦਾ ਨੇ ਭਾਈ ਪਾਰੋ ਜੀ, ਭਾਈ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੱਕੜ ਦਾਦੇ ਨੇ ਵਿਸਾਖੀ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਵਾਈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਿ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵਿਸਾਖੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ। ਇਹ ਵਿਸਾਖੀ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਮਨਾਈ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ, ਤੀਸਰੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਮਨਾਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਖਡੂਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਵੀ ਮਨਾਈ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ। ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਵਿਸਾਖੀ ਸਥਾਨ ਬਦਲਦੀ ਰਹੀ, ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਵੀ ਮਨਾਈ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ। ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਪੁਰਬ, ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਹਰ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਇਕੱਠ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਵਿਸਾਖੀ ਮਨਾਈ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਫਿਰ ਇਹ ਵਿਸਾਖੀ ਵੱਡੇ ਇਕੱਠ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰਿਆਣਾ ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਹੈ ਜੀਤ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਧਮਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਉੱਤੇ ਵੀ ਮਨਾਈ ਜਾਂਦੀ ਨੇ। ਫਿਰ ਇਹ ਵਿਸਾਖੀ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਸਿਰਜਣਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਵੀ ਮਨਾਈ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ। ਇਹ ਕੋਈ ਪਹਿਲੀ ਵਿਸਾਖੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਦੋਂ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਸਿਰਜਣਾ ਕੀਤੀ। ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਚੱਲਦਾ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਦਿਨ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਪੁਰਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਇਕੱਤਰ ਹੋਇਆ ਕਰਦੀਆਂ ਸਨ। ਉਹ ਗੱਲ ਵੱਖਰੀ ਸੀ ਕਿ ਐਰ ਕੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਨਾ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਚਿੱਠੀਆਂ ਭੇਜ ਕੇ ਵੀ ਮੰਗਵਾਇਆ ਸੀ, ਕਾਬਲ ਕੰਧਾਰ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਦੂਰ ਦੁਰਾਡੇ ਜਿੱਥੇ ਸੰਗਤਾਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਸਨ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਚਿੱਠੀਆਂ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਭੇਜੂਗੇ। ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜੇ ਘੱਟ ਹੈ, ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਗੁਰਮਤਿ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਦਾ, ਉਹ ਨਾ ਕਾਰਡ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਵਿਆਹ ਦੇ ਛਕਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਦਾਂ ਪਰਚੇ ਛਕਾਉਂਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕਈ ਐਸੇ ਇਲਾਕੇ ਜਿੱਥੇ ਕੁੱਝ ਕੁੱਝ ਘਰ ਹੀ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸੱਦਾ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਹਰ ਘਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਘਰੋਂ ਕਾਰਡ ਆਇਆ ਆ, ਸੱਦਾ ਪੱਤਰ ਆਇਆ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਸੱਦਾ ਪੱਤਰ, ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਛਪਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਗਲੇ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਗੁਰਮਤਿ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਜਾਣ, ਫਿਰ ਉਹ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਆ 11 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਪੁੰਛ ਵਿਖੇ ਜਾਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਗੱਤਕਾ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ। ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਗਰੋਦੜਾ ਇੱਕ ਇਲਾਕਾ ਆਉਂਦਾ, ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੰਛ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਸੰਗਤਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਜਲ ਪਾਣੀ ਇੱਥੇ ਛਕਾਉਣਾ। ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੋਕ ਕੇ ਉੱਥੇ ਜਲ ਪਾਣੀ ਛਕਾਇਆ, ਸਿਰਫ 10 ਘਰ ਉੱਥੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ, ਅਤੇ 10 ਘਰਾਂ ਨੇ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਸਥਾਨ ਬਣਾਇਆ। ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੱਗੇ ਰਜੌਰੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਬਾਬਾ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਦਾ ਜਨਮ ਸਥਾਨ ਹੈ। ਇਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਗਲੋਦੜਾ ਇੱਕ ਅੱਡਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਇਲਾਕਾ ਪਿੰਡ ਕਹਿ ਲਓ, ਉੱਥੇ ਹੈ। ਅਤੇ ਵੇਖੋ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਸੀਮਤ ਜਿਹੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਹਿਲੋਂ ਜਾਪ ਕੀਤਾ, ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਹੋਈ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੋਂ ਸੰਗਤ ਗਈ ਸੀ 32 ਸਰੀਰ ਸਾਸੀ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ। ਸੋ ਆ ਪਿਛਲੇ 10 ਤਰੀਕ ਦੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਲੰਘ ਕੇ ਗਈ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਧੰਨਵਾਦ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੰਗਰ ਪਾਣੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਛਕਾਇਆ ਬੜੀ ਸ਼ਰਧਾ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਹੁਕਮ ਲਾਇਆ, ਕਹਿ ਲਓ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਬੇਨਤੀ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਕਿ ਆਉਂਦਿਆਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਪਾਣੀ ਛੱਕ ਕੇ ਜਾਣਾ। ਉਹ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਆਉਂਦਿਆਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹਨੇਰਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਪਰ ਉਹ ਸੰਗਤ ਉੱਥੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਲੰਘ ਗਿਆ। ਲਗਭਗ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਰਾਤ ਦੇ ਕੋਈ 8 ਵਜੇ ਤੋਂ 9 ਵਜੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋਵੇਗਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਲੰਘੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਸੰਗਤ ਉੱਥੇ ਸੀ, ਹਾਜ਼ਰ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ, ਭਾਵ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਸੰਗਤ ਵਾਪਸ ਆਉਣੀ, ਹੋਰ ਵੀ ਸੰਗਤ ਆਉਂਦੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਉਹਨਾਂ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਕਿ ਸਿੱਖ ਭਾਵੇਂ ਕਿਤੇ 10 ਘਰ ਵੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਉਹ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਤੀ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਰੱਖ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ, ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਰੂ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਸਨੇਹ ਹੈ, ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੇਵਾ ਲੁੱਟ ਲਈਏ। ਸੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ
सतगुरु पातशाह ने जिथे भी कोई दस परिवार रेंदे होंगे, कोई पंज रेंदे होंगे, सतगुरु पातशाह ने उत्ते चिट्ठियां भेज के विसाखी उत्ते मंगाया ते 80,000 का इकट्ठ 1699 वाली विसाखी वाले दिन आनंदपुर साहब की धरती उत्ते होया। थोड़ा नहीं होंदा उस समय, ना साधन उदों इन्ने जाणदे, ना ही उदों इन्ने साधन सतन होंदे, चिट्ठियां दे नाल ही संगत उत्थे गई, जां जिहड़ी विसाखी दे पुरब ते उदां जांदी होवेगी उह संगत गई। लंगरां की गल कर लईए, अहोला महला हुंदा जां विसाखी हुंदी है, जदों भी पुरब हुंदा है जिद्दां हुण लंगर लगदे ना रस्ते दे विच, इदां आनंदपुर साहिब दे विच आनंदपुर साहिब दे वासियां ने लंगर लगाए हुए आ कि आने वाली संगत नूं, गुरु घर के लंगर अलग ने जिहड़े लगे हुए है, और दूरों आने वाली संगत नूं कोई तंगी ना, लोगों ने अपने घर नूं लंगर बना लिया। जिथे जिथे घर सी ना आनंदपुर साहिब की धरती के उत्ते, उन्होंने छोटा छोटा भावे प्रबंध करके उत्थे लंगर का प्रबंध किया कि कोई लंघदा कोई भी छक लवे, अज ही नहीं बहुते लगते, ये पिछे बहुत ज़्यादा वड्डा मकसद है कि कोई भी भुखा ना जाए, ये ना कहे कि मैं आनंदपुर साहब जा रहा सी जां दमदमा साहब जा रहा सी साबो की तलवंडी तो मैं भुखा ही गया तो भुखा ही आ गया, ये तो नहीं ना कह सकता कोई, सगो धक्के नाल भी लंगर छकण दे वेखे गए कि भावे की कई तो इतों तक कहते बर्तन ही जूठा कर दो, असी कदे वास्ते बैठे जे तुसीं छक के नहीं जाना। सो ये प्रबंध उदों भी किया गया, 80,000 का इकट्ठ है, बहुत वड्डा टेंट पंडाल लाया होया। उस पंडाल के बाहर जो गुरबाणी दी पंक्तियां लिख लिख के लाइया हुई ने, सूरा सो पहचानिया जो लरै दिन के हेत, पुरजा पुरजा कट मरे कगो न छाडै ते, गगन दमामा बाजो परयो निशाने काओ, खेत जो मांडियो सूरमा बजूजन को दाओ, जाओ जाओ तो प्रेम खेलन का चाओ, सारे इदा के मट मट लिख के लाए, जे जीवे पत लखी जाए सब हराम देता किश। जिहड़े साडे वर्गे लंगरां दे नजारे होणगे उह ते उहनां नूं ते नहीं समझ आई होगी, पर जिन्हां दे अंदर सिक्की जागदी होवेगी उहनां नूं इस गल दा अहसास हो गया कि इस वार दी विसाखी कोई आम विसाखी नहीं होवेगी, बहुत वड्डा कोई प्रोग्राम सतगुरु पातशाह देण जा रहे आ। जिहड़े दूरां दे सिख हुंदे आ ना उह समझ लैंदे आ वेख के कि ऐसी माहौल आम वर्गा नहीं है, क्योंकि पहला ऐसा प्रबंध कदी नहीं वेख्या। सो विसाखी वाला दिन आया, क्योंकि काफ़ी दिन पहला संतां जानी शुरू हो गई, सतगुरु पातशाह जी एक स्टेज लाई हुई है तो वो उपर ही एक तंबू लाया होया, अज भी जो अमृत संचार होंदा है ना तो बंद कमरे किया जाता है, तो अगले पासे पहरेदार भी खिलारिया जाता है, कोई झाती ना मारे, कोई अंदर आवे जावे ना, जिहड़े अमृत पान करन वाले ने केवल उही अंदर होंदे आ, बाकी दे नहीं अंदर वड़ सकते। इहदा मतलब कि उदों भी सतगुरु पातशाह ने यह काम जिहड़ा तंबू विच, जिद्दां अज आपां थोड़ा जिहा पर्दे विच करना लोचदे हाँ, इस तरीके नाल सतगुरु ने उदों भी यह खेड वरता है। तंबू लग्या होया, सिख संगतां सतगुरां की उड़ीक कर रही ने, सतगुरु पातशाह तंबू चों बाहर आए ने, पर अज उन्हां दे बाहर आउण दे विच ते पहला बार आउण संगतां दे विच आउण दे विच बड़ा ज़्यादा फर्क है। पहला सतगुरु पातशाह सिंघासन ते बैठते आ, कोल धन धन साहब श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी का पावन प्रकाश हुंदा, क्योंकि गुरु अर्जन देव महाराज जी ने गुरु ग्रंथ साहब महाराज की भीड़ अपने समय बन दिती सी, प्रकाश हुंदा, एक पासे सतगुरु बैठते हैं तो सतगुरु पातशाह उपदेश देते हैं संगतों को, तो उपदेश लैके संगतां अपने घरां विच खुशियां लैके चलिया जांदियां, पर अज सतगुरु पातशाह जी जो तंबू चों बाहर आए ने तो उन्हां दी हद दे विच बेमियानी श्री साहिब है, कृपाण जी नूं कह दिंदे आ, वह बेमानी कृपान लैके जो सतगुरु पातशाह आए ने स्टेज के उत्ते, नाल ही सतगुरु पातशाह ने एक नज़र समूह संगत को निहारिया, ठाठा मारते इकट्ठ नूं, फिर सतगुरु पातशाह ने संगत विच आवाज़ दी कि अज सानू तुहाडे विचों किसी एक सिर की लोड़ है, उन्होंने ये नहीं आख्या कि फलाने से फलाने की लोड़ है, सिख की फलाने की लोड़ है, आ जाए आ जाए, वो गल वक्री है। जिहड़े पंज प्यारे साहिबान ने पीढ़ियां तो जुड़े हुए आ गुरु घर के नाल, जिहड़ी गल एक आम प्रचारी जाती है ना कि भाई दया राम जी ने आके कहा जी काम हमारा तो लो लकड़ी नंगी करन कदे नहीं पकड़ी, चिड़ी उसे उड़े डर से मर जाऊं, वैरी से कैसे लड़ पाऊं, ये साडियां कवियां दियां बनाईयां होईयां कवितावां। जदों के भाई दया सिंह जी के बारे आपां आरंभ विच भी थोड़ी जी गल सरवण कीती है कि उन्हां दा जिहड़ा संबंध आ तीसरे पातशाह जी के जिहड़े
परमहंस सन सिख गुरु के प्यारे भाई पारो जी जोगा खत्री उन्होंने नकड़ पोते कह लो क्योंकि उन्होंने नकड़ दादे सन उन्होंने हंस वसद भाई दया राम जी सन दया सिंह जी भाई दया सिंह जी का पिता से मैया सिंह माता शोभा कौर दादा कमाला दादी ईशा देवी परदादा गुरिया जी परदादी रत्ता देवी नकड़ दादा भाई पारो जी जुलका सतगुरु पातशाह की सरण च कदों आए भाई लद्दा परोपकारी होया ना जिन्हें भाई सरके के बलवंडे को बख्शवाया से उन्होंने पड़पोते हरनाम दास जी हो 1681 के जदों वो लाहौर तो श्री आनंदपुर साहब की धरती धरती उत्ते आए उस समय भाई दया राम जी भाई हरनाम दास जी के नाल पहली बार श्री आनंदपुर साहब की धरती उत्ते आ चुके हैं तो अमृत संचार कदों हो रहा 1699 तो भाई दया राम जी कदों आ गए 1681 आपे हिसाब ला लो कि किन्ने साल पहला वो गुरु की सरण च आ गए इत्थे बस नहीं जिहड़ा भंगाणी का युग हुंदा ना वो हुंदा है 1687 दे विच 81 आ गए ना जदों भाई दया राम जी आए उन्हां दी उम्र सी 17 साल तो 87 तो 81 साल तो नहीं आप जोड़ दे क्योंकि समा बहुता नहीं थोड़ा ही समा हो रहा हूँ जो पंच प्यारे साहब आंदी इदा विचार करा कि उन्होंने समा बहुत चाहिए लोग मात्र ही कि प्यारे पहला ही आए हुए सन तो उन्होंने परिवार पहला जुड़े हुए सन ये भी नहीं कि सतगुरु पातशाह ने उन्होंने आख्या कि तुसीं उठना ना लैके नहीं बुलाया पर यह भी नहीं कि सतगुरु पातशाह ही ने जिदा कि हिपनोटाइज कर लिया जी इमोशनल कर लिया जी प्रचार ऐसा किया कि उन्होंने पज उठ पाया ऐसा भी नहीं है उन्होंने कोई प्रभावित नहीं किया कोई इमोशनल कह लो कि किसी को भावुक करके शीस देने वास्ते मना लिया वे ऐसा भी नहीं है सिर उही दे सकता जिसके अंदर गुरु प्रति प्यार है हारी सर ही नहीं दे सकता जिसके अंदर सिखी है सिर तो उही देवेगा ना जिन्हें पढ़िया होया प्यार दे नाल कि जो तो प्रेम खेलन का चाहो सिर तर तली गली मरियाओ उन्हें तो सिर पहलों ही देता हूँ हूँ तो भेट करना आया ना गल सिर तो पहला देता सो इस वास्ते भाई दया राम जी 1681 सतगुरु पातशाह के कोल आ चुके ने भंगाणी के युद्ध तो लैके लगभग कोई 6 युद्ध कहिंदा पहलों होए खालसा पंथ की सिरजना तो वह सारे ही भाई दया राम जी ने लड़े तो साढ़े वर्ग कह तो वह कहिंदा जी नंगी कर कदे नहीं पकड़ी जिन्हां ने 6 युद्ध ते भंगाणी के युद्ध च तलवार के इन्ने जोर विखाए कि गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने घुट के छाती नाल ला लिया भाई दया राम जी ने तो जदों पहली आवाज पई है तो कोई तीजी आवाज ना भी कहते थे अच्छा चलो किवें विधवत्ताई सतगुरु पातशाह जी नूं गल वखरी है पहली जिहड़ी वंगार सतगुरु पातशाह ने पई है पहले नंबर ते शीश भेट करन वास्ते भाई दया राम जी हाजिर होए ने दूसरे नंबर ते धर्म सिंह जी होए ने धर्म सिंह जिहड़े हस्तनापुर दिल्ली दे रहिण वाले आ पिता परम सुख जी माता अनंत कौर जी इसे तरह दादा राम जी संत राम जी ते उन्हां दा पुत्तर सी परम सुख जदों दिल्ली विच चेचक दी बीमारी फैली ना तां परम सुख नूं चेचक दा रोग हो गया वड्डा जिहड़ा सी संत राम जी दा पुत्तर राजा जय सिंह दे महल च गए सतगुरु गुरु हरकृष्ण साहिब महाराज नूं कहण लगे कि साडी ते कोल ही नाश हो जाणी है तो सतगुरु कहिंदे कि गुरु घर की सेवा कीतन कुलां नाश नहीं हुंदियां कुलां तर जांदियां ने तुहाडी तां कुल तर गई है जिथे परम सुख जी का चेचक का रोग दूर होया उन्होंने घर ही हस्तनापुर दिल्ली के भाई धर्म सिंह जी जो जट बरादरी ना संबंध रखते हैं उन्हों का जन्म होया पहले क्योंकि जात बरादरी कोई नहीं सिख धर्म पर जो पहला पहला से उन्हों का भाई दया राम जी खत्री ने भाई धर्म सिंह जी धर्मचंद जी रूप में आए हस्तनापुर के दूसरे नंबर से वह आ गए तो गुरु घर भी कदों आए 1695 दे विच भाव 99 विच साजना हुंदी है 95 विच वह गुरु घर विच आ जांदे आ सो इस तरह ही तीसरे प्यारे भाई हिम्मत सिंह जी इन्हां दे पिता जी गुलजार सिंह माता लाल कौर दादा छज्जू राम पंजोखरा साहब दे रहण वाले आ इन्हां दे वड्डे होए आ छज्जू चीवर जिन्हां दे कोल सतगुरु पातशाह ने गूंगे दे कोलों गीता दे अर्थ करवाए सन ना उन्होंने अंश के तीसरे प्यारे भाई हिम्मत सिंह जी सन इन्होंने खालसा पंथ की सिरजना तो पहला
तीन साल गुरु घर आके घोड़िया की सेवा की। सीस एवं भेट भी हो जाते, राह जाता थोड़ी सीस भेट कर सकता। तीन साल घोड़िया की सेवा की सतगुरु दरबार में आके, तो बाद फिर जो 1699 के खालसा पंथ की सिरजना हुई है, 75 ये आ जाते हैं पहलों, तो 99 आके इन्होंने खालसा पंथ की सिरजना के समय अपना सीस भेट किया। इतने वास में चमकौर साहब के शहीद होंगे, अपने दो पुत्र इस तरह दो शिगिरदा के नाल आप नाल जाके पंजा सिंह का जत्था लैके चमकौर की गढ़ी चो बाहर निकल के शहीद होंगे। अगे आ जाते हैं मोहन सिंह जी, इन्होंने पिता ने जी जगजीवन, माता संभाल कौर, दादी देवाबाई गुजरात के पोरबंदर इलाके के रहने वाले ने। गुरु नानक साहब महाराज जी ने पहली उदासी के समय इन्हों उत्थे इलाके चरण पाए गुरु नानक साहब जी ने, ते क्योंकि ये शीबा बरादरी संबंध रखते सन, इन्हों व्डे जड़े सन उन्होंने चोड़ा बना के रखा होया कि मैं चोड़ा रब न पवाना। तो जो गुरु नानक साहब महाराज जी ने कि देखो समुद्र का इलाका सारा पानी उत्थे खा रहा, किसी उस इलाके जाने का मौका मिले ना, तो वेखो सारा इलाका जोड़ा वो पानी उत्थे खा रहा है, जोड़ा गुरु नानक साहब महाराज जी ने खूह लवाया उत्थे पानी मिठा। तो इन्हें रब जान के गुरु नानक साहब महाराज जी ने जोड़ा हाथी सीता होया चोड़ा से वह अंगीकार करवाया। सतगुरु पातशाह ने प्रसन्न हो के इन परिवार को मूल मंत्र की बख्शिश की। मोकम सिंह जी आ गए, फिर रह गए भाई साहब सिंह जी पंजवें प्यार। हुण इन्हों का जोड़ा जन्म है वो बिदर कर्नाटक का है, सो बरादरी पक्को ये नाई घराने का संबंध रखते हैं, पेशा इन्हों का लोगों दुखियां करना। पर भाई साहब सिंह जी बचपन तो ही ना किसी मंदिर च जाते, ना किसी मंदिर का प्रसाद लेंदे, उदास चुप चुप रहिंदे आ। इन्होंने पंडित परशोत्तम कोल पहुँच की, जो हथा दी रखावां वगैरह वेखण दा माहर सी, उन्हों पुछया कि इस किस्म का इहदा जीवन है इदा रहिंदा आ ते किवें होवेगा इहदा सुधार। तो उन्होंने एक गुरसिख प्यारे भाई खुशहाल जी की दस पाई कि नानक झीरा गुरद्वारा साहब चले जाओ, उत्थे भाई खुशहाल जी ने वो तुहानू दस सकदे आ, गुरु नानक जी के सिख ने। भाई साहब चंद जी नूं, भाई साहब सिंह जी नूं बचपन दे विच परिवार नानक झीरा लैके गए, भाई खुशहाल जी की संगत करवाई। भाई खुशहाल जी ने अरदास बेनती की, जिहड़े भाई साहब सिंह जी किसी धर्म स्थान का मंदिर आदि का प्रसाद नहीं सी करदे, उन्होंने लंगर भी छकिया, उत्थे सेवा भी की। भाई खुशहाल जी के कोलों ही गुरमति सिक्ख्या लैनी शुरू कर दी। तो जिस वेले भाई खुशहाल जी आनंदपुर साहब की धरती उत्ते जथा लैके आउंदे आ, उदों भाई साहब सिंह जी की लगभग 1686 दे विच फगन के महीने के 1699 साजना हो रही है ना, 86 दे विच भाई साहब सिंह भी आनंदपुर साहब की धरती उत्ते पहुँच जाते हैं। सो पंज प्यारे साहबान का आप विस्तार सरवण कर लिया कि किवें कित्थों का जन्म तो किवें उन्हों का संबंध गुरु घर के नाल जुड़िया। सो इस तरीके दे नाल ये गुरु घर आए तो 1699 तो पहला ही कई कई साल आ गए। सो इन्हों का संखेप इतिहास आप सरवण करने का यतन किया है। पंज प्यारे साहबान के नाम बहुत वड्डी सिक्ख्या देंदे आ, जे असी धर्म विच जन्म लैना है तो साडे अंदर दया होनी चाहिए है, क्योंकि जप जी साहब जी आप रोज़ सरवण करते हैं कि धौल धर्म दया का पूत, धर्म की है दया का पुत्र, तो पहले नंबर पर कौन आया दया। दूजे नंबर पर जो आप धर्म कमाने तो धर्म साढ़े अंदर प्रवेश करता ना दया तो बाद, दूजे नंबर पर दूसरे प्यारे आए धर्मचंद जी, धर्म सिंह जी, भाव दया तो बाद धर्म ने जन्म लै लिया साढ़े अंदर। इस तरह जो धर्म ने जन्म लै लिया तो फिर की होया, फिर अंदर हिम्मत आई परमात्मा का नाम जपन की, कुछ त्यागन की, कुछ जो गुरु साहब ने सिक्ख्या दी ग्रहण कर हिम्मत आ गई। तीसरे प्यारे कौन आए, भाई हिम्मत सिंह जी। चौथे नंबर पर जो हिम्मत आ जाती है फिर साडा दरियावी मोह खत्म होंदा, इहदा जी करता संसार मोह छड्डन,
पर जे गुरु कृपा कर दे तो फिर असं दरियावी मोह नूं घट कर पाने तो परमात्मा का प्यार साढ़े अंदर आ सकता है। तो चौथे नंबर के प्यारे कि आए मोहकम सिंह जी, वो कम हो गया साढ़े अंदरों, तो वो चौथा गुण जिहड़ा दैवी गुण है साढ़े अंदर प्रवेश कर गया। जदों ये चार गुण आ गए तो साढ़े अंदर साहब ने आना, जिवें पंजवें नंबर से भाई साहब सिंह जी अंदर आते हैं, दया आ गई, धर्म आ गया, हिम्मत आ गई, मोह कम हो गया तो साहब आ गया। असीं चाहुंदे आ रब पता नहीं हैगा कि नहीं हैगा ये समझते हैं अपने जीवन के विचरदे आ, पर सतगुरु तो कहते हैं कि चार गुण पहला धारण कर लै साहब तेरे अंदर आपे आ जाएगा। तो जे तू ये चार गुण नहीं ना धारण करता तो फिर साहब भी अंदर नहीं आ सकता। पंज प्रकार बख्शे केस परमात्मा के साबत सूरत केसव नाम है परमात्मा का गुरबाणी के केसव तो भाव लंबे बालों वाला सुंदर परमात्मा। सिख का केसाधारी होना परमात्मा का स्वरूप गिणा जाता है। जिहड़ा सिख केस नहीं ना कतल करवाउंदा फिर पुछदी गल तुहाडे नाल करना चाहवांगे कि हजारां नौजवान नगर कीर्तन दे विच मैं लाइव भी किया उत्थों फेसबुक ते वीडियो भी पईआं होईआं ने, हजारां नौजवान कश्मीर चों जम्मू चों रजौरी तों होर भी जिन्हें लागे लागे इलाके सन क्योंकि उत्थे सिखां दी गिणती घट आ ते इदां सारे सिख इकट्ठे हो जांदे आ, बाहरले जिहड़े शहर ने उहनां दे विचों वी आ जांदे आ। हजारों के विचों दूर तक निगाह मारिया भी एक भी सिख नौजवान मोना नहीं नजर आया, एक भी। वीडियो मौजूद ने, फोटो मौजूद ने, इतनी प्रेम भावना तो लंगर भी किमें उन्हें लाते हैं। जो मान लो हम आप समाप्ति तो बाद जल पानी छकना बिल्कुल इस तरीके दे, पहला संगत होनी है, वो तो बाद फिर पंगत शुरू होनी है, भाव लंगर शुरू करना, सारे ने प्रशादा पानी छक के अपने घर में चले जाना। सो कुछ चीज़ा जिहड़ियां ने वो बहुत वधिया लगिया ऐसिया, यही सानू सतगुरु पातशाह ने दिता सी कि सिख केसाधारी रहे केस कतल ना करवावे। परमात्मा का स्वरूप पहला ककार सानू केस दिते, दूसरा कंघा ये दिता कि लकड़ का होना चाहिए, प्लास्टिक का नहीं होना चाहिए। लकड़ का कंघा आपां सिर तों फेरांगे ना, तो विज्ञान साइंस भी इस चीज़ नूं मानदी है कि एक ऐसी ताकत सानू केसां राहीं मिलेगी जिहड़ा साडा दिमाग की जिहड़ा हैगा वा मंडल वह भी उन्हों सैट रखू सही रखू तो कई रोगों का भी इलाज हो जाएगा। सो इस तरह दूसरा प्रकार कंघा दिता, तो यह भी हदायत की कि जिवें तू अपने केस वाहुणा आ ना इदां तू अपने मन की भी पड़ताल करनी, अपने मन में भी पड़तालना है। जदों कंघा वाहुणा आ तू इंज भी सोचा करके मैं अपने मन में भी वाहवा कह तो भाव कि आप खोल के देखा कि कितनी घबराई बैठी हुई है, किन्नी के चंगाई छुपी हुई है। इस तरह जिहड़ा तीसरा ककार है वो सानू कड़ा बख्शिश किया गुरु वाला माड़ी मारी हुई हथ कड़ी, सानू अपने फर्जा का चेता करवाउंदा है कि असी गुरु के गुलाम हाँ, कड़े वाला हथ कदे कोई गलत काम नहीं कर सकता। इस वास्ते दूसरे ककार का भी बहुत वड्डा महत्व है। तीसरा ककार दिता सानू जी कृपान, कोई इहनू शमशीर कहिंदा कोई इहनू तलवार कहिंदा, पर जदों इह सिख दे हथ च आ जांदी कृपा आन भाव अपने ते भी कृपा करन ते दूसरे ते भी करन। जे कोई तेरे नाल धक्का कर लगता है तू अपनी भी रख्या स्वै रख्या भी कर सकता है, ते जदों कोई किसी दे नाल कोई तेरे लागे धक्का करता है तां तू उहदी भी राखी कर सकता है। सिख दे हथ विच आ जावे तां किरपान, दूसरे विच आ जावे तां तलवार भी हो सकती शमशीर भी हो सकती है। वह औरंगजेब दे हथ विच भी सी, वजीर खान दे हथ विच भी सी, जिन्ने बादशाह होए ने उन्हां सारिआं दे हथ विच सी, पर जदों सिख दे हथ विच आई इहने दया कीती, तरस कीता, इन्हें जुल्म नहीं किया, इन्हें राखी की। इस वास्ते ये चौथा ककार सतगुरु पातशाह ने बख्शिश किया। पंजवां ककार है कशहरा, जंगा युद्धों के जदों सिंह शहीद हो जाया करते सन तो उन्होंने तीर पाया कशहरा उन्होंने नगर नहीं सी होने दिंदा, साढ़े तन उत्ते पाया होया कोई भी लिबास इन्ना कारगर नहीं है कि मरण तो बाद साड़ी पत्त ढक सके, पर यह जलसर की निशानी भी है साड़ी पत्त ढकन वास्ते सतगुरु पातशाह ने सानू एक ऐसा लिबास दे दिता कि ये असी मर भी जाइए तभी जिहड़ा असी बेपत नहीं होवांगे। सो सतगुरु पातशाह रहम करन, ये पंजां प्यारिआं दे नाम की महानता धन दी सिक्ख्या दिंदी है। पंज ककार कल्ली बारी वर्गी नहीं, ये हर ककार का बड़ा वड्डा महत्व है। पांच बाणियां की दात दिती, सो सतगुरु पातशाह रहम करन इतनी सेवा प्रवान करे हो, क्योंकि ये विषय बहुत खुले ने बहुत ज़्यादा विस्तार मंगते हैं,
फिर भी संकेत के सीमित जे समय के विचार करने का यत्न किया है। थोड़े समय में खुलिया विचार संकोचन का यत्न करते करते एक नहीं अनेक तरह दुला हो जाए ने। सो जितनिया भी गलतियां भुला हुई गुरु के गुरु की संगत बख्शन योग है जी बख्श लैना। आई हुई संगत का कदम कदम सतगुरु पातशाह लेखे भी चलाउण अपने दरों करो गुरसिखी नाम दान की दात बख्शिश कर जी बाणी और बाणी के नाल प्यार बनया रवे। सो एक बार फिर समूह संगत को खालसा पंथ के 305वें प्रकाश दिहाड़ी की प्रगट दिवस की लख लख वधाई होवे। सतगुरु पातशाह रहमत करन गुरु वाले हो के जीवन बसर करिए। सोहियां गलतियां भुला दी क्षमा बख्शनी जी।